फैक्ट नंबर 1, ये मोहतरमा जो जीन्स पहनी हुई है ये लॉस एंजलिस की एक्सट्रीम कट आउट जीन्स है। मतलब इतना कट आउट की भाई पूछो मत। और कतई दिमाग हिला देने वाली बात यह है कि इस जीन्स की कीमत 11,000 रुपए है। वाह। फैक्ट नंबर 2, देखिए रात को तो आप बहुत ही लोगों को खराटा लेते हुए तो जरूर देखे होंगे। क्या होता है कि जब हम सो रहे हो और सांस लेते वक्त हवा फ्रीली अंदर बाहर नहीं जा पाता है और उस समय ये टिश्यू जो है वो वाइब्रेट होने लगता है और इसके बाद एक खतरनाक आवाज आती है जो कि कुछ इस तरह रहती है।